देखिए गाइस कितनी शौक से कबूतर जो है हमारे ये चावल बहुत ही शौक से खाते हैं। ये चावल हर किसी के यहाँ बच्चे जाते हैं तो उसको फेंका ना करें। जो हमारे अपने यहाँ के जानवर परिंदे होते हैं इसको खिला दिया करें, क्योंकि फेंकने से ज़ाया करने से कोई वो नहीं है। अब ये जितने कबूतर खाएंगे वो खा लेंगे, फिर हम कबूतर जब बंद करेंगे जितने इससे बाकी बचेंगे ना कबूतरों से, तो गाइस वो क्रिस्टिनो हमारा खा लेगा इंशाल्लाह। पता नहीं अलग अलग टेलती है उड़काती है तो गाइस हमारा ये काले का बच्चा जो है देखिए वो भी आने की चो रहा है, और एक बच्चा है अंदर, वो भी इसको भी मैं निकाल देता हूँ, वो भी खा लेगा।